नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन हम आपके सामने पेश कर रहे हैं गाड़ी के मसाइल और उनके हल से मुतल्लिक मुकम्मल गाइड। ये हमारा मेन हेडिंग है और इसके तकरीबन हम आपके सामने 10 वीलॉग पेश कर चुके हैं और इस वक्त जो वीलॉग आ रहा है वो उसका हेडिंग है गाड़ी से मुख्तलिफ आवाज़ें क्यों आती हैं। इससे पहले वीलॉग में हम इंजन चेक लाइट, इंजन की ताकत कम महसूस हो तो क्या करना चाहिए, गाड़ी धुआं दे तो क्या करना चाहिए, गाड़ी का एसी अभी नॉर्मल हो तो क्या करना चाहिए। ये तकरीबन 10 वीलॉग हम आपकी खिदमत में पेश कर चुके हैं और अब ये 11वां वीलॉग है जिसका हेडिंग है गाड़ी से मुतल्लिक मुख्तलिफ आवाज़ें क्यों आती हैं। जब गाड़ी चलाते हैं तो बाज़ औक़ात उसमें से तरह तरह की आवाज़ें आती हैं और बंदा ये फील करता है कि है तो एबनॉर्मलिटी, लेकिन बंदे को इस चीज़ का इल्म नहीं होता कि मसला क्या है। तो गाड़ी से मुख्तलिफ आवाज़ें क्यों आती हैं, ये हेडिंग है आज का। खराब सड़कें और इससे बढ़कर खराब तरीका इस्तेमाल गाड़ी के मुख्तलिफ हिस्सों को घिसा देता है। गाड़ी चूं चूं की आवाज़ करती है, इसका हल डेंटर भाई दे सकते हैं, लेकिन मोहतात होकर उनके पास जाएं। सीटें अगर ढीली हों तब भी आवाज़ आती है। बस ये याद रखें, पुरानी गाड़ी ने चीखो पुकार करनी ही है, इसलिए कुछ न कुछ बर्दाश्त भी करना होगा। सर्दियों में सुबह सुबह गाड़ी स्टार्ट करें तो अचानक ऊंची चर चर की आवाज़ आती है, जो कुछ देर के बाद वो बंद भी हो जाती है। ये आवाज़ बेल्ट की भी हो सकती है, जिसे मजीद बियरिंग खराब करने या टूट जाने से पहले ही बदल लो, यानी चेंज कर लो और चेंज किसी मैकेनिक को बता के बदलवा लो। 1.5 लाख से 2 लाख किलोमीटर तक चली गाड़ी पुरानी गाड़ी कहलाएगी और पुरानी गाड़ी का ख्याल भी ज्यादा जरूरी होता है। पाकिस्तान में तैयार होने वाली छोटी गाड़ियों के इंजन को 1.5 से 2 लाख किलोमीटर और 1300 से 1800 सीसी की गाड़ियों के इंजन को अच्छे इस्तेमाल की सूरत में 3 से 3.5 लाख किलोमीटर बआसानी से चलना चाहिए। गाड़ी के दरवाजे की लाख, जिसमें लाख लगे होते हैं, शीशे ऊपर नीचे करने के हैंडल या बटन और इस तरह के दीगर मसाइल होते हैं, पेश आते रहते हैं मसले मसाइल। लेकिन पाकिस्तान में बेम्पर पर निशान के बगैर शायद ही कोई गाड़ी हो, लेकिन परेशान मत हो, ये मामूली सी कीमत पर ठीक भी हो जाता है। नाजरीन हम नेक्स्ट वीलॉग आपके खिदमत में पेश करेंगे जिसका हेडिंग होगा गाड़ी का अमूमी ख्याल कैसे रखें। नाजरीन हम गाड़ी के मतलब कंटिन्यू आपको वीलॉग देते रहेंगे मुख्तलिफ। अभी तो एक जनरली उसकी प्रिकॉशंस के ऊपर हमारा सब्जेक्ट चल रहा है, उसके बाद हमने देखना है कि अगर बफिंग करती है, ये धुआं कम ज़्यादा देती है, या उसका वाइट की बजाय ब्लैक धुआं या ब्लैक की बजाय वाइट धुआं, या स्टार्टिंग में प्रॉब्लम आती है, वो सब पर डिस्कस करेंगे इंशाल्लाह। आप इसको ज़रूर सुने और इसको सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि हमें आपकी फीडबैक से इसकी मज़ीद करेक्ट करके आप तक पहुँचाएँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।